सो लेह लद्दाख विद मुसाफिर आका जोशी के रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं ओपन। आप लोगों ने कहीं पर वेबसाइट में या ऐप से जाके बुकिंग नहीं करनी है, आपने फ़ोन करना है अजय को, इसका नंबर नीचे लिखा हुआ आ जाएगा। इसको कॉल करो, इससे पूछो कि भाई कैसे कैसे सब चीज़ें हैं, कैसे बुकिंग करा सकते हैं। मोस्ट प्रॉब्ली जो सबसे बेस्ट चीज़ है वो बैंक ट्रांसफ़र रहेगी, बाकी हर चीज़ आप लोगों के लिए प्रोवाइड कराया जाएगा। क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, पेटीएम, यूपीआई, हर चीज़ आप लोगों के लिए इसमें हम लोग अवेलेबल करा देंगे। इसी के साथ में जिन जिन भाइयों का पूछना था कि क्या क्या चीज़ें इसमें इंक्लूडेड है, भाई आपका खाना, आपका पीना, आपकी गाड़ी, आपका फ्यूल, आपका ईच एंड एवरीथिंग, आपका पूरा ध्यान वहाँ पर रखा जाएगा। इसी के साथ में परमिट से लेके एक एक चीज़ें जो है वो इसके अंदर इंक्लूडेड है। अब एक डिस्क्लेमर जो है वो मैं पहले डाल रहा हूँ, जितने भी भाई जो कमेंट करते हैं कि इतने में हम खुद होके आ जाएंगे, इतने में ये भाई लेके जा रहे हैं, भाई प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट करूँगा आप उनके साथ जा सकते हैं, लेकिन आप हेट मत फैलाइए भाई। अगर आप खुद नहीं जाना चाहते आप मत जाइए, लेकिन दूसरे बंदे को प्रोवोक मत कीजिए। और कुछ मैं बोल नहीं सकता हूँ, हेटर मैं उनको नहीं बोलता हूँ, क्योंकि वो यार कह सकते हैं कि छोटे बच्चे हैं अभी और वो सही तरीके से इन चीज़ों को कनेक्ट नहीं कर पाते, इसकी वजह से ये सब चीज़ें बोलते हैं। तो भाई जल्दी कर लो, क्योंकि बहुत जल्दी जो है सारी की सारी सीट्स फुल हो जाएगी और 50 लोग ही हम ले जा सकते हैं। पूरी मेहनत करके 50 लेके जा रहे हैं। सो करते हैं आज की इस वीडियो को स्टार्ट। मुसाफिर की इस वीडियो को देखने से पहले सब्सक्राइब का बटन दबाना ना भूले। सब्सक्राइब का बटन दबाने के बाद इस बेल आइकन को दबाकर हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाए। तो आइए देखते हैं मुसाफिर की ये वीडियो। सो वेलकम बैक टू द चैनल गाइस, आप लोग देख रहे हो मुसाफिर की एक और नई वीडियो। सो भाई देखो, वीडियो जो है वो जिप्सी की नहीं आनी थी आज, लेकिन जो कमेंट सेक्शन है उसमें केवल एक ही बात लोग बोलते हैं, भाई आप जिप्सी की वीडियो लाओ, आप जिप्सी की वीडियो लाओ, आप जिप्सी की वीडियो लाओ, आप जिप्सी की वीडियो लाओ। तो ये 4 बार इसलिए बोला क्योंकि लोग कंटिन्यूसली एक ही चीज़ को बोलते रहते हैं। तो भाई आज मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों को वीडियो में असलियत बता ही देते हैं बना के कि हुआ क्या है। तो भाई जितना आप लोगों ने लास्ट तक देखा था, गाड़ी जो है वो मायापुरी से निकल चुकी है। निकल चुकी का मतलब क्या है, गाड़ी जो है वो पेंट होने कहीं बाहर गई हुई है और पेंट होने के बाद वो मायापुरी में आएगी, क्योंकि जो मंगा जी के साथ अपना पूरा लास्ट वाली चीज़ है वो हमने करवानी है। गाड़ी को मैंने ड्राइव किया था, एक्सपीरियंस भी बताऊँगा, उसी के साथ में कहाँ पर लेके गया हूँ वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। इसी के साथ में अनिल भैया आने वाले हैं अभी थोड़ी देर में, तो अनिल भैया से भी थोड़ा जानेंगे कि भाई जब उन्होंने गाड़ी फर्स्ट लुक में देखी उन्हें कैसी लगी। रात की वीडियो आप लोगों ने देख ली थी, लेकिन स्टिल एक आइडिया आपको आज अच्छा वाला दे दूंगा। और भाई यार आपका भाई खुद जिप्सी की वीडियो लाना चाहता है यार, समझा करो। चलो करते हैं वीडियो स्टार्ट। आ चुके हैं अनिल भैया हमारे साथ में। तो अनिल भैया सबको हेलो बोल दो। हेलो। तो भाई देखो, जिस टाइम पे अपनी गाड़ी मायापुरी से उठा के हम लेके गए थे, तब उसमें पेंट का जो काम है, इनिशियल स्टेज जो होता है जब बॉडी फिलर भरा जाता है, तो वो वाला प्रोसेस चल रहा था। तो बॉडी फिलर भरते हुए उन्होंने किया क्या था भाई, 3 बार ही लगा ना बॉडी फिलर। 3 बार मैंने भैया को बताई थी ये बात। पहली बार में बॉडी फिलर भरा, बारिश आ गई। दूसरी बार में बॉडी फिलर भरा, फिर बारिश आ गई। और तीसरी बारी में उन्होंने कुछ जुगाड़ उगाड़ करके घिसाई कर दिया। तो भैया सबसे पहली चीज़ बताओ, जब हम गाड़ी उठा के लेके गए थे तब क्या कंडीशन थी, उसकी कंडीशन समझाओ लोगों को। बहुत ज़्यादा थी, रस्टिंग हो रखी थी। और मैं आपको लिटरली बता रहा हूँ, मैं एक जगह गाड़ी लेके गया हूँ, उन्होंने मेरे को कहा कि भैया इतनी ज़्यादा रस्टिंग है कि दिक्कत हो जाएगी इसमें। उसमें क्या था, सबसे पहले तो रस्टिंग थी, दूसरा ये कि जो उसके डेंट है वो प्रॉपर नहीं निकाले गए थे। बॉडी फिलर भर के उस डेंटों को छुपाया गया था। मैं आपको ये चीज़ बताया जा रहा था, जो कि गलत है। आगे जाके पेंट की पपड़ी बन के वो सारा निकलता। ठीक है। उसमें माइनस पॉइंट ये होता अपना कि जगह जगह से जंग पकड़ती दोबारा गाड़ी और पपड़ी निकल जाती। और भाई एक चीज़ बताता हूँ, जहाँ तक डेंटिंग की बात है, डेंटिंग ऐसा नहीं कहूँगा कि बहुत ख़राब थी, लेकिन जो बॉडी थी ऊपर से उसमें डेंटिंग का काम नहीं हो रखा था। बहुत कम था। और भैया ने हाथ लगाने के साथ में ही वो चीज़ बता दी थी। तो भाई बुरा बहुत लगा, क्योंकि यार इतने पैसे हमने लगाए अपनी जेब से और उसके बाद हमें काम अप टू द मार्क ना मिले तो थोड़ी सी दिक्कत होती ज़रूर है, लेकिन क्या कर सकते हैं उस चीज़ के लिए। तो अभी गाड़ी आप लोगों को दिखाता हूँ कहाँ पर खड़ी की है। पोचनपुर में हम लोग अभी शूट भी वहीं पर कर रहे हैं, तो आपको गाड़ी दिखाता हूँ कैसी दिखने में है, अभी किस कंडीशन में, क्योंकि कोई काम नहीं हुआ है, लेकिन सेफ हैंड्स में चले गई है। तो जाके सीधे वो दिखाता हूँ। तो भाई अनिल भैया ने मेरे को इंट्रोड्यूस कराया था सैफी ऑटोमोबाइल, ये अपना पोचनपुर में, एक बार आप लोग देख लो, ठीक है। और भैया पहले एक चीज़ बताओ, क्या रीज़न था कि आपने मेरे को यहाँ पर आने के लिए कहा? आपका एक्सपीरियंस बताओ सबसे पहले। मेरा एक्सपीरियंस ये 2010 से मैं यही गाड़ियाँ ठीक कराता हूँ। ठीक है। और जो भी पेंट वर्क है, डेंट से पेंट का, मैं यही कराता हूँ और इसी के पास कराता हूँ। और कैसा रिस्पॉन्स है ये बताओ? काफ़ी अच्छा, बहुत अच्छा। और एक चीज़ और बताओ, जिनके पास हम पहले गए थे उन्होंने कहा था कि पेंट की कोई गारंटी नहीं है। हाँ, और भैया ने क्या बोला है? फुल गारंटी है, लाइफ टाइम की गारंटी का बोल रखा है। तो एक बारी भाई आपको अंदर लेके चलता हूँ। तो भाई जितने भाई पूछ रहे थे कि भाई कहाँ गई जिप्सी, वीडियो क्यों नहीं आ रही, तो भाई अपनी जिप्सी अब शेल्टर के नीचे है। और शेल्टर के नीचे का फ़ायदा क्या है, आज सुबह भी बारिश हुई है तो और रस्टिंग पकड़ जाता है। तो भाई यहाँ पर जो है भाई लगे हुए काम में, ठीक है। सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखाता हूँ भाई हालत क्या हो रखी थी गाड़ी की। अंदर से बड़ी खतरनाक वाली रस्टिंग हो रखी थी। अब पता नहीं, हाँ देखो ये रस्टिंग हो रखी है और भाई जो है यहाँ पर निकाल रहे हैं। एक बार भाई थोड़ा हटना, दिखाओ एक बार लोगों को, देखो
ये रस्टिंग निकालने का काम चल रहा है भाई का यहाँ पर, ठीक है। और इसको बिल्कुल 0-0 कर देंगे, उसके बाद ही पेंट का काम चलेगा। और आप लोगों को एक चीज़ बताया था भाई, बहुत सारे भाई मेरे से पूछ रहे थे कि कंपनी से जो पेंट होके आता है आपकी बॉडी के अंदर वो कौन सा पेंट होता है, तो भाई वो होता है अपना भट्टी का पेंट। और उसके लिए भी हमने काफ़ी ढूंढा, हमें कुछ पता नहीं चला। यहाँ कुछ सफाई नहीं हुई है अभी, केवल सब चीज़ें रगड़ी जा रही है, साफ की जा रही है। तो भैया भट्टी का पेंट यहाँ कहीं नहीं होता क्या? नहीं, पहले था एक वर्कशॉप थी वहाँ पे, वो बंद हो चुकी, बंद कर दी उन्होंने। हाँ जी। तो भाई यहाँ भाई लोग अभी मेहनत में लगे हुए हैं और जितना अच्छी तरीके से आउटपुट ला सकेंगे भाई लोग लेके ज़रूर आएंगे। इसी के साथ में भाई गाड़ी जो है वो चलाने के बाद मुझे कैसा लगा, क्योंकि मैं इसको एक स्पॉट से यहाँ तक लेके आया था, तो अपना एक्सपीरियंस शेयर कर देता हूँ। भाई जब हम लोग इस गाड़ी को पोचनपुर तक लेके आए तो आप लोगों को बताया, तो भैया ड्राइव कर रहे थे मेरी स्विफ्ट को और मैं इसको ड्राइव करके लाया। तो थोड़ी सी पहले से ये लग रहा था कि भाई चला पाऊंगा कि नहीं चला पाऊंगा, क्या कोई दिक्कत तो नहीं आएगी, लेकिन गाड़ी बिल्कुल स्मूथली यहाँ तक पहुँच गई। भैया एक चीज़ सबसे पहले बताओ, जब आपने आज सुबह भी हम लोग यहाँ पर आए थे, मैंने गाड़ी ऑन करी और आपने एग्जॉस्ट से कुछ निकलता हुआ देखा, तो आपने क्या बात बोली थी, ऑडियंस को बताओ पहले। वो एक्चुअली वो होता है, भाप होती है, जो पानी निकलता है कई बार साइलेंसर में से, बिल्कुल सुबह स्पेशली पेट्रोल गाड़ी में स्पेशली, ठीक है। तो वो होता है कि वो साइन होता है आपका इंजन जो है बहुत अच्छी कंडीशन में है। ये बात आपने सुन ली। तो भाई भैया ने जैसे बोला मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। इसी के साथ में एक चीज़ मैंने इंक्लूड की थी कि भाई 4x4 मेरे को दिक्कत दे रहा है, जो कि भाई मेरे को ऋषि और विशु भाई दोनों ने बोल दिया था कि भाई आप टेंशन मत लो, थोड़ी सी दिक्कत होती है ना। उन्होंने कहा था बिल्कुल ओके रिपोर्ट, नया वाला लग जाएगा तो 4x4 वाला काम भी ओके हो जाएगा। इंजन जो है भाई विष्णु भाई ने बांधा है, बहुत ज़बरदस्त वाला काम उसमें हो रखा है। बाकी रस्टिंग वाला कितना है भैया? रस्टिंग काफ़ी करा दी इन्होंने, रस्टिंग काफ़ी बहुत मतलब ज़्यादा थी, बहुत। अब ये यहाँ से क्लियर होके ही जाएगी। तो भैया ने मेरे को कहा था कि भाई मेरी गारंटी है, भैया कह रहे थे तुम्हारे जितने पैसे लगेंगे मैं दूंगा, लेकिन तुम कराओ यहीं से। तो भाई हमने इससे पहले भी ट्राई किया, लेकिन कोई भी हमें सेटिस्फेक्शन वाला जवाब नहीं दे पा रहा था। यहाँ पर हमको जवाब मिल गया, तो इसलिए हमने सोचा कि भाई काम यहीं पर कराया जाए। बाकी गाड़ी चलाने में एक नंबर की है, कमानी वमानी शॉकर वॉकर सब बढ़िया काम कर रहा है। थोड़ी गाड़ी ऐसे कांप रही थी क्योंकि टायर की अलाइनमेंट है, और मैंने आपको बता रहा हूँ 80 तक तो भाग गई होगी ना गाड़ी, आराम से 80 तक तो बहुत प्यार से भाग रही थी गाड़ी। और भाई एग्जॉस्ट की भी अच्छी खासी आवाज़ है। तो आप लोगों को, मेरे को पता है नेक्स्ट चीज़ क्या सुननी होगी, आवाज़ सुना दो, तो एक बार आवाज़ सुनाता हूँ। तो भाई बारी आ चुकी है आप लोगों को आवाज़ सुनाने की, तो भाई कर दो स्टार्ट भैया। गाड़ी हो चुकी है ऑन। सबसे पहले पीछे चले जाओ भाई, वो नीचे जो दिख रहा है पानी गिरा हुआ है, करो भैया, थोड़ा सुना दो आवाज़। और भाई बताना ज़रूर कमेंट करके कैसा लगा। आप बताओ भैया क्या रिस्पॉन्स है आवाज़ का? बहुत बढ़िया है, बढ़िया। भाई आप बताओ, बढ़िया आया, मज़ा आ रहा है मज़ा आ रहा है, भैया को मज़ा आ रहा है। और अंदर देख लो भाई एक बारी, वो देखो उधर का भाई ने पूरा हटा दिया है, और मेहनत जो है भाई वो अंत वाली लग रही है मेहनत भाई की। देखो सारा रस्टिंग छुड़वा रहा है वो। अगर जिस टाइम पे बॉडी लग रही थी उस टाइम पे इसको ढक दिया जाता तो भाई ये रस्टिंग वाली दिक्कत नहीं आती, लेकिन कर क्या सकते हैं अब। और इसी के साथ में जो पीछे वाली चीज़ थी, तो मेरे को बहुत सारे भाइयों ने कहा कि भाई ये चीज़ को आप ज़रूर लगवाना, क्योंकि इससे आपकी सेफ्टी होती है गाड़ी की। तो इसको फुल रेड करवाएंगे हम लोग, बाकी सारा पेंट ब्लैक सोचा है। तो भैया एक बार थोड़ा आइडिया समझाओ लोगों को, हमने क्या सोच रखा, पेंट कैसे करवाने वाला है, बता दो एक बार इसमें। बॉडी में जो है इससे ऊपर, बॉडी से इस लाइन से ऊपर रहेगा अपना रस्ट मैट वाला, ठीक है। और इससे नीचे जो रहेगा वो ग्लॉसी ब्लैक रखेंगे, क्योंकि भाई लुक काफ़ी बढ़िया आता है उससे, और है ना भैया, थोड़ा डिफरेंट भी लगेगा देखने में काफ़ी। और इंटीरियर होने के बाद और उसमें मज़ा आ जाएगा आप लोगों को देखने में। और भाई बाकी तो अभी अपना जो मैंने आपको बताया था डैशबोर्ड का काम होने गया हुआ है, तो बाकी एक बार आगे से खोल के दिखाता हूँ भाई बोनेट के अंदर अभी क्या क्या चीज़ें लगा के दी गई है, क्योंकि वायरिंग नहीं हुई है भाई गाड़ी की, इसलिए गाड़ी की लाइट तक नहीं चल रही। इसलिए हम लोग सुबह में ट्रैवल कर रहे थे, उस दिन हमने रात को पास में गाड़ी लगा दी थी, और उसके बाद सीधे हम लोग इस गाड़ी को इधर लेके आ गए। सो गाइस आप लोगों को एक बार दिखा देता हूँ भाई पूरा अंदर क्या क्या चीज़ें अभी आप लोगों को देखने को मिलने वाली है। सो बैटरी लगा के दी गई है इसमें, क्योंकि मंगा जी ने लगा के दी थी। बैटरी छोटी है, सो एमरॉन की बैटरी लगवाएंगे इसमें हम लोग। और इसी के साथ में जो एयर फिल्टर है वो हमारा दूसरा लाएगा, लेकिन इसको मैं स्टिल रखूँगा क्योंकि अपने यूज़ के अकॉर्डिंग जो है। बाकी जो है सब चीज़ें बिल्कुल परफेक्ट काम कर रही है। जो इसका पंखा है, ये पंखा भी इंडिका वाला इसमें डाला जाएगा, क्योंकि भाई एसी वाला जो पूरा कंसोल हमने कराना है, तो उसके लिए चीज़ ज़रूरी रहेगी। इसी के साथ में जो पावर स्टीयरिंग वाला या फिर जो हाइड्रोलिक वाला स्टीयरिंग वाला है, उसका सेटअप यहाँ पर है। तो अगर आप यूजुअली देखोगे तो यहाँ पर जो आपकी पूरी टूल किट आती है, लेकिन ये लगने की वजह से टूल किट नहीं आ सकती है। लेकिन पावर स्टीयरिंग का रिस्पॉन्स बहुत ज़बरदस्त था और बिल्कुल परफेक्ट तरीके से उसने काम किया है। बाकी भाई मज़ेदार है सब कुछ, और इसको खोलना बहुत आसान है, नीचे से हाथ डालो और ऐसे ऊपर करोगे तो हो जाएगा। और बाकी तो भाई हमने ये वाली चीज़ पहले पेंट करा के बहुत बढ़िया किया, क्योंकि कोई दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन थोड़ा इसके लिए मैं अपसेट था। तो भाई यहाँ पर एक बार देख लो,
ठीक है, नीचे ड्रॉप गिर रही है, देख रहे हो पानी की, देख लो। ओके रिपोर्ट। तो भाई इसी के साथ में यहाँ भैया आपको भाप भी दिखाएंगे। पानी तो हमने दिखा दिया निकलता हुआ, ठीक है। पता नहीं कैमरा पकड़ पा रहा है नहीं पकड़ पा रहा, लेकिन भाप आ रही है। देख लो देख लो, देखो आपको दिखा होगा, उड़ता हुआ निकल रहा है हल्की हल्की भाप। एक जनरल नॉलेज वाली चीज़ आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ। बहुत सारे भाई पूछे थे भाई इसमें अगर पुट्टी उट्टी भरवाओगे, पेंट वेंट कराओगे तो क्या इसके अंदर से पानी तो नहीं आएगा? तो आप लोगों को बताया था भाई इसके अंदर भरवाया जाएगा सिलिकॉन, और रीज़न केवल यही है भाई, सिलिकॉन जो है वो बिल्कुल एक रबड़ की बिल्कुल मोटी सील बन जाती है, जिससे ये बिल्कुल प्रोटेक्शन हो जाती है। ठीक है भाई, जो आप देख रहे हो खुली खुली चीज़ें। इसी के साथ में एक जगह मैं आप लोगों को इधर से दिखाता हूँ, वो दिख रहा होगा आपको, सुराग हो रखे हैं जो छोटे छोटे 2 सुराग आप लोगों को दिख रहे होंगे उधर वाले। तो ये सब चीज़ें सिलिकॉन से भरी जाती है और इनकी फिर लाइफ लॉन्ग चलने वाली चीज़ होती है। तो भाई देखो ये जो प्रोसेस है, इसके ऊपर मोस्ट प्रॉब्ली कल या परसों में एक वीडियो मैं लेके आने वाला हूँ, जिसमें मैं आप लोगों को पूरा दिखाऊंगा कि भाइयों ने कितनी मेहनत की है और कितने दिनों में पूरी रस्टिंग हटती है। और ऊपर शेड है तो ज़्यादा टेंशन की बात नहीं होगी, लेकिन स्टिल यार भाई मेहनत बढ़ गई है। और टाइम पीरियड, जिस टाइम पीरियड है, मैं सोच रहा था कि मार्च में 3-4 तक या 4 तारीख तक गाड़ी आ जाएगी। मैंने तो इनफैक्ट सोचा था कि 25-26 तक की गाड़ी तैयार हो जाएगी, लेकिन वो चीज़ जो है भाई वो डाउन हो गई। तो क्या कर सकते हैं भाई, कोई बात नहीं, अब देखते हैं जैसा चल रहा है वैसे चलने देते हैं। भैया एक बारी नाम बता दो अपना। मोहम्मद फुरकान। तो भाई भैया का ही पूरा ये काम है और भैया ये सारा काम करवा रहे हैं। तो भैया अंदर के उसमें तो पूरा रेग मार हाथों से मारना पड़ रहा है, बाहर से कैसे मारोगे? बाहर से सर मशीन से मारी जाएगी। मशीन से मारेंगे। और भाई देखो ये एक बहुत स्पेशल कंटेंट होगा आप लोगों के लिए, क्योंकि ये जब हो रहा होगा तब मैं एक वीडियो ज़रूर आप लोगों के लिए बनाऊंगा, क्योंकि गोलाई में भैया ने बताया कि अंदर ये मशीन नहीं चलती है। जी, मशीन नहीं, गोलाई में नहीं चल पाती है। तो यहाँ पर भाई जो है, जो अपनी रॉड लगाई थी हमने, उसके ऊपर से भी रस्टिंग छुड़वा रहे हैं, लेकिन मेहनत बहुत है अंदर वाले में। और भैया एक आइडिया दो लोगों को कि कितने दिन में गाड़ी का पेंट का काम हो जाएगा? जैसे कि गाड़ी ढंग तरीके से तैयार करी जाए तो 10 से 12 दिन 15 दिन के आसपास। 15 दिन। और भैया को हमने बोल रखा भाई आराम से करो काम। और सबसे बड़ा सुकून है भाई कि शेड के नीचे खड़ी हुई है, अगर ये पहले भी शेड के नीचे होती तो इतनी रस्टिंग तक नहीं बात पहुँचती और काम ज़्यादा ईजी हो जाता है ना जी। थोड़ा काम बढ़ गया, लेकिन चलो कोई बात नहीं, अब जो होना था वो तो हो गया। तो भाई मीनवाइल मैं आप लोगों को कुछ चीज़ें दिखा देता हूँ। भाई यहाँ पर देख लो, एक मारुति 800 पूरी 0 से ऊपर तक की तैयार हो रही है। तो भैया क्या था इस गाड़ी में, दिक्कत क्या थी? गाड़ी इसमें ये रनिंग बोर्ड जो है पूरा गला था, ये गला हुआ था। हमने अच्छा। यहाँ से ये काट कर डाला है। ये तो देख लो, ये पता भी नहीं चलेगा आपको। ये देखो लो, यहाँ से काट के हमने डाला है। अब आप देख लो इसमें कहाँ पे जोड़ है। तो भाई एक चीज़ एक बारी देख लो भाई और बताना ज़रूर। और इसी के साथ में यहाँ पर एक स्विफ्ट है जो कि पूरी 0 to 100 वाला काम चल रहा है इसमें। देख लो भाई सब चीज़ें पूरी इसकी ओके रिपोर्ट हो रही है। यहाँ पर हमारे पेंटर साहब भी है, काम कर रहे हैं गाड़ी का, देख लो भाई। तो भैया एक चीज़ बताओ, जैसे ये गाड़ी पूरी 0 से स्टार्ट हुई थी? जी बिल्कुल एकदम 0 से। और कितने टाइम हो गया इसको खड़े हुए, कम से कम काम होते हुए? अभी मान के चलो 2 दिन। 2 ही दिन हुआ और 2 दिन में काफ़ी काम हो गया भाई इसमें। और कितने दिन लगेंगे इसमें? और कम से कम 3-4-5 दिन के अंदर हो जाएगी। तो भाई हम लोग तो इधर आते रहेंगे, वीडियो आप लोगों तक आती रहेगी, तो इसकी भी तैयारी होने तक है अनिल भैया, वीडियो देखने को मिल जाएगी आप लोगों को बहुत जल्दी। और बाकी यार काम चल रहा है अपनी गाड़ी में, कुछ ज़्यादा ही पूरा जो होता है ना रस्टिंग वाला, वो काम चल रहा है खींच के। तो भाई बाकी इसका होने देते हैं, काम आपको ज़रूर दिखाऊंगा। तो भाई यहाँ पर एक बार चेकआउट कर लो, जितना अभी तक भाई हल्का फुल्का कर सकते हैं उन्होंने काम कर दिया है। ठीक है, उधर का भी हट गया है, ये वाली पाइप की भी रस्टिंग कई हद तक हटा दी है। और बाकी आप लोग देख लो भाई एक बारी, ठीक है। अभी इसके ऊपर और अच्छी तरीके से काम किया जा रहा है। और जो भैया ने बताया कि भाई जब इसके ऊपर ये पूरा हो जाता है तो इसके ऊपर प्राइमर डाल देंगे, जिससे वो कोटिंग अच्छी पकड़ ले। और अगर ये काम पहले हुआ होता कि जब सीधे वो लोग पूरा रेगमर एक बार मार रहे थे और सीधे अगर लगा देते तो उस टाइम पे ठीक रहता, लेकिन उस टाइम पे प्राइमर नहीं डाला गया, तो क्या कर सकते हैं, कोई बात नहीं। अब तो जैसा चल रहा है, तो मोस्ट प्रॉब्ली कल आप लोगों के लिए एक स्पेशल वीडियो आने वाली है, इसमें ये सारा प्रोसेस मैं आप लोगों को दिखा दूँगा। और अभी सबसे मेन जो टास्क है वो ऊपर वाला है भाई, ये सारा हटाने का। तो ये पूरा हटाने का आप लोगों को मैं एक वीडियो बना के दिखाऊंगा। इसके साथ में किसी की गाड़ी में अगर पूरा जंग लग जाता है तो उनके लिए भी बहुत अच्छे फिक्सेस मैं आप लोगों को दिखा दूंगा। सो वो आएगा आप लोगों के लिए कल की वीडियो। सो गाइस बारी आ चुकी है कि इस वीडियो को एंड कर दे। सो आप लोगों को मैं एक चीज़ पहले ही क्लियरली बता देता हूँ, जो भी भाई मेरे रूमर फैला रहे हैं जिप्सी के बारे में कि जिप्सी वापस जा चुकी है, भाई ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है ना भैया। बहुत सारे लोगों का मैसेज आया, इसीलिए मैंने आज ये वीडियो बनाई, नहीं तो मैं ये वीडियो नहीं बनाने वाला था। लेकिन चलो आप लोगों तक इसके बारे में इन्फॉर्मेशन आ गई। बाकी पेंटिंग जॉब जो है 10-15 दिन तो लगने हैं। हाँ 15 दिन कम से कम। 15 दिन। भाई गाड़ी में जो सबसे बड़ी कमी हुई, आप लोगों को भी बोल देता हूँ, जब भी आप लोग अपनी बॉडी का पूरा काम करवाते हो तो भाई रस्टिंग मत लगने देना। उसके ऊपर क्या प्राइमर डलवा दो, प्राइमर मतलब पूरा घिसवा के प्राइमर प्राइमर डलवा दो।
तो भाई ये चीज़ आप लोगों को एक सीख है, जितने भी भाई जिप्सी बनाने वाले हैं उनको ये सीख मिल जाएगी। इसी के साथ में भाई जितनी इन्फॉर्मेशन आती जा रही है मैं आप लोगों के लिए बनाता रह रहा हूँ। अगर वीडियो नहीं आती है तो भाई प्लीज़ समझा करो, क्योंकि हर वीडियो में आप ये कहते हैं कि जिप्सी दिखाओ। हाँ सर, हर वीडियो में कहते हैं जिप्सी दिखाओ जिप्सी दिखाओ। भाई अगर हर रोज़ एक ही वीडियो बनाऊंगा तो आप लोग भी बोर हो जाओगे। स्टिल कोशिश कर रहा हूँ रस्टिंग के बारे में एक अच्छी वीडियो आप लोगों तक आएगी, और अब एक नए भाई जुड़ गए हमारे साथ, तो आप लोगों को उनके बारे में भी और इन्फॉर्मेशन देते रहूँगा। सो इसी के साथ आज की इस वीडियो को एंड कर रहे हैं। किसी भी पॉइंट में इन्फॉर्मेटिव, बढ़िया और देखने लायक लगी हो तो बिना लाइक शेयर कमेंट करे बिना मत जाना। भैया बता दो सब्सक्राइब क्यों करना है? सब्सक्राइब इसलिए करना है क्योंकि इससे बेस्ट मुझे नहीं लगता कोई और दिखा पाएगा। बस और जितना हमें लगता है अच्छे से अच्छा और क्लियर, बिल्कुल और क्लैरिटी बिल्कुल पूरी। झूठ नहीं, हाँ बिल्कुल सच्चाई दिखा रहा हूँ, क्योंकि मैं चाहता तो मैं आपको बोल देता मैंने मायापुरी से पेंट कराया, लेकिन मेरी ऑडियंस ही हमारी फैमिली मेम्बर से जैसे मैं बोलता हूँ, तो भाई प्लीज़ इस बात को समझना। और भैया की गाड़ी आने वाली है, अर्टिगा नहीं है, पुरानी है, क्या है वो हम डिस्क्लोज नहीं कर रहे हैं। हाँ। वो सीधे उसी टाइम में आप लोगों को दिखाऊंगा। तो इसी के साथ में सब कुछ कर लेना भाई। इसी के साथ में मुसाफिर को इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं किया है, जाके फॉलो करो MUSAFIR 7811 यानी कि मुसाफिर 7811। तो पीछे जो है भाई ढोल वोल बज रहे हैं और हमारे बोलते बोलते ढोल और तेज हो गए। तो भाई वीडियो को एंड कर रहे हैं। सो टिल देन कीप वॉचिंग एंड बाय बाय। तो भाई बढ़िया वाला काम हो रहा है, मज़ा आएगा बहुत ज़्यादा।